जो पानी के लेवल को मतलब टच होनी चाहिए दोनों। एक नीचे रखेंगे वाटर टैंक के नीचे, और एक वाटर टैंक के ऊपर जो ये पाइप दिख रहा है आपको वहाँ तक रखेंगे, थोड़ा नीचे। ये हमने वायर अंदर डाल दिया है। वायर डाल के हमने 2 टाइल्स के छोटे पत्थर लिए। आप चाहो तो कील भी ले सकते हो, पर मैंने यहाँ पे टाइल्स का जो है कील मिली नहीं, तो मैंने टाइल्स का पत्थर लिया। उसको टेप मार के दोनों सिरों में टेप मार के फिट कर देना है। कॉपर वायर को बाहर ही रखना है, कॉपर वायर को दिखे ऐसे ही रखना है, ठीक है। और इसको फोल्ड कर देना है। अब इसके लेवल करके, एक बार लेवल करके इसको टेप मार देंगे बाहर से। अपन जो भी वायर एक्स्ट्रा है उसको अपन यहाँ फिट कर देंगे पाइप के ऊपर। अब अंदर आपको मैं बता देता हूँ, ये पूरा जो भी वायर एक्स्ट्रा